ये लो करोड़ों के गोल्ड इसमें से किसी एक बोतल में छुपा दिया है। देखते हैं कौन है असली बोतल। बाज जो गोल्ड के ढूंढ पाता है, मैं हूँ असली बोतल बाज। तो ढूंढ कर दिखाओ। चलो मैं इस रेड वाले बोतल में गोल्ड देखता हूँ। अगर गोल्ड इसमें निकला तो आज पार्टी मेरी तरफ से रहेगा। अरे इसमें तो पर्ची निकला। देखो क्या लिखा है पर्ची में, एक ही रात में चांद के पार ले जाए भागा। ये लो हाजिर है तुम्हारे चांद के पार ले जाने वाला सबसे लंबा नूडल्स। चलो इसे लेकर चांद पर नहीं, चांद की दुकान पर ले जा रही हूँ नूडल्स बेचने। ठीक है जाओ, चांद पर से कुछ लेते आना खाने के लिए। हाँ हाँ, नूडल्स बेचकर वहां से एलियन समोसा और मून मोमोज पैक कर लाऊं। चटनी मत भूल जाना। अब देखती हूँ इस ऑरेंज बोतल में गोल्ड है या जूस। बोतल खोलती है छप्पा, अबे गोल्ड नहीं। इसमें भी पर्ची निकली। पर्ची खोलकर देखो क्या लिखा है। इस पे लिखा है 2-2 हथौड़े से बम की कुटाई। पिंकी किधर हो जाओ, जल्दी से इसके बम के कुटाई करके आओ। अरे रुको कमीनी, सब मेरा बम के निकल गया दम। चलो देखते हैं इस जाम वाली बोतल से गोल्ड निकलता है या लॉटरी। इसमें भी पर्ची निकला। अरे बाप रे, इसमें तो लिखा है आई लव यू वाला टेस्ट है आपके सामने। भाई ये जाम है या प्यार का परांठा? कौन सी रेसिपी चल रही है आजकल? ओह भाई, लेकिन इतना कौन खाता है? और अपने गर्लफ्रेंड को दे दो। ये लो जानू, तुम्हें हक से या शक से ये देना चाहूंगा। तुम मुझे जानू मानता है, तू पहले क्यों नहीं बताया कमीने? कमीना होगा तेरा बाप तेरा भाई, मैं नहीं। चलो देखती हूँ इस हरे बोतल में क्या खजाना है। अरे ओह माय गॉड, इसमें तो फिर वही पर्ची निकला है। क्या लिखा है उसमें? इसमें तो लिखा है $1457। अब मैं जा रही हूँ। हाँ तो ये लो $1457। सारे पैसा से मेकअप खरीद कर लाने। देखो अब इस सोने की बोतल में होगा, सोना निकालता हूँ। अरे धत्त तेरी, इसमें भी पर्ची निकला। देखो उसमें क्या लिखा है। इसमें तो नूडल्स और नींबू पानी लिखा है। तो ये लो। वाओ, चलो पी कर देखती हूँ। वाओ बहुत ही टेस्टिंग है। चलो थोड़ा खा भी लेता हूँ। ये लो, इसमें से भी थोड़ा खा ले। ठीक खा लेती हूँ। सोनाक्षी अब पूरा गेम तेरे हाथ में है। तू ही आखिरी खिलाड़ी बची है और तेरे पास है 2 बोतल। देखते हैं तुम भी बोतलबाज बन पाओगी या नहीं। चलो मैं इस बोतल में उबाल कर देखती हूँ। पैसों से ज्यादा माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसमें तो गोल्ड निकला, लेकिन पीछे लिखा है नकली है बेवकूफ।